हेलो दोस्तों, आज से हम स्टार्ट करेंगे अपना ब्लेंडर का बेसिक। तो पहले हम समझ लेते हैं कि हमारी ब्लेंडर के बेसिक की प्लेलिस्ट कैसे स्टार्ट होगी। तो सबसे पहले हम सीखेंगे शॉर्टकट्स, ब्लेंडर के शॉर्टकट कि कौन से शॉर्टकट यूज़ होंगे, कहाँ होंगे, क्या कौन सा क्या शॉर्टकट है, मतलब कैसे क्या करेंगे। तो उसकी हर एक शॉर्टकट की मैं एक शॉर्ट वीडियो बना के अपनी प्लेलिस्ट में अपलोड करूँगा। एक मेन शॉर्टकट्स की प्लेलिस्ट होगी और प्ले शॉर्टकट्स वो होंगे जो बेसिकली बिगिनर्स के लिए कॉमनली यूज़ होते हैं, मतलब जो हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं, आसान इजी शॉर्टकट्स जो मेनली कॉमनली यूज़ होंगे। तो मेन चीज़ होगा हमारे यहाँ पर लॉजिक क्लियर करना, ना कि उस चीज़ को सीखना। जब तक हमारा लॉजिक क्लियर नहीं होगा तब तक हमें पता नहीं चलेगा कि वो कैसे बना है, क्या कैसे डिज़ाइन किया है। हम अगर एक बार लॉजिक समझ गए तो हम सब कुछ समझ जाएंगे कि कैसे क्या बनाना है। फिर हम अलग अलग अपनी मन से कुछ भी चीज़ बना सकते हैं। तो मेन चीज़ होगा हमारा ब्लेंड लॉजिक क्लियर करना, और साथ में सीखना भी होगा। मैं सिखाऊंगा भी और हर एक चीज़ सिखाऊंगा, नो टाइम पास और नो मतलब कुछ भी। तो सीखेंगे। प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और ये मैंने एक एनिमेशन बनाया है, ये मेरा एनिमेशन है जो कि 10 दिन लगे मेरे को। 4 दिन तो रेंडर होने में लगे इसे, पूरा नॉन स्टॉप 24 घंटे कंप्यूटर चालू था रेंडर होने के लिए। टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है इसको बनाने के लिए। तो हम कल से स्टार्ट करेंगे अपना ब्लेंडर का शॉर्टकट्स, और हफ्ते में मैं एक ट्यूटोरियल भी बना दूंगा, एक बड़ा ट्यूटोरियल। जैसे ये एनिमेशन है, इसे सीखना हो तो कमेंट में कुछ भी आप बोल सकते हैं बनाने के लिए, मैं वो सब चीज़ें बना दूंगा। और अगर कुछ पूछना हो तो वो भी पूछ सकते हैं फेसबुक पे या। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। ठीक है, बाय बाय।